Hello and welcome to Unacademy, India's largest e-learning platform. Let's crack it. So before I start, I'd like you to know a little bit about me. So my name is Nisha Singh. Currently, I'm pursuing my BA LLB honors from Amity Law School, Noida. I've completed my class 12th from Delhi Public School, Patna. I'm a musician. I'm trained in Hindustani classical music. And I hold certification in advanced contract drafting and CRPC. So let's crack CBSE class 12 together with India's largest learning platform. You can get a plus subscription and you can have access to unlimited live and recorded courses from India's best educators. Hello, Yash. Good evening. Okay. So this is what the plus subscription offers you. Give me a second. Yeah. So first of all, you get daily live classes, all right? In these daily live classes, you get to chat with your educator. You can engage in discussions, ask your doubts and answer polls. And you can do all of this while the class is going on. Secondly, we have live tests and quizzes, okay? So you can evaluate your preparation with our regular mock tests and quizzes. And you can get a detailed analysis on your performance. Thirdly, we have structured courses. So all our courses are structured in line with your exam syllabus to help you best prepare for it. And the one subscription that you take gets you unlimited access to all our live and recorded courses to watch from the comfort of any of your devices. We have free live classes, so you can experience Plus for free and start learning from the best educators. Here is a list of our best educators, and there are so many more there on our platform. So I would really request you to take the subscription and, you know, avail the benefit out of it, because they are very, very well versed, and I'm pretty sure that they will help you to clear your concepts and everything. So this is the subscription plan that we offer. You can use my code NS001 and you can get an extra 10% off. Okay, so we have the 1 month, 3 months, 6 months and 12 months of plan. So the 1 month plan costs you ₹2,250 after the discount. It was originally for 2,500. Okay, then the 3 months plan costs you ₹1,875 per month. The 6 months plan costs you ₹1,500 per month. And the 12 months plan costs you ₹938, which is less than $100 per month. Okay. So ideally, I would like you to go for the 12-month subscription plan because it is the most inexpensive one that we offer. And if you're wondering that why would you spend ₹938 for the subjects, it's not so. You can have access to all our live and recorded courses. That means that you can have access to all the other subjects, videos and recorded courses, recorded videos as well, which have the subjects that you have opted for, okay? Just be subject that you have opted for, you can have the access to those live and recorded classes as well. So I'll be teaching you class 12th English, and we are today discussing deep water. Okay, so let's just wait for a few minutes to see if more of your friends can join, and then we can start with the class. Okay, in this session, we'll be completing the chapter, and tomorrow we'll be conducting the CBSE question answer session for this one. Okay.
At 4, ma'am. Yes, Yash. Tomorrow's session is at 4 and at 6. Tomorrow we'll be starting with Indigo. Indigo थोड़ा बड़ा चैप्टर है, सो वील कंप्लीट द हाफ ऑफ इट देयर एंड उसके नेक्स्ट डे विच इज ऑन मंडे आई थिंक हम लोग वो कंप्लीट करके उसका क्वेश्चन आंसर सेशन डिस्कस करेंगे. ठीक है. तो 2 दिन के छुट्टी के कारण आई फील लाइक टुडे इज संडे. 3 दिन के छुट्टी के कारण, सो दिस इज द सेकेंड डे ना. जनरली सैटरडे संडे को छुट्टी होती है. Okay, let's wait for a couple of minutes more to see who else can join, and then we can start with the class. Okay, I see people joining. आ जाने दो कुछ और लोगों को, फिर स्टार्ट करते हैं. छोटा सा चैप्टर है, कुछ है भी नहीं ज़्यादा इसमें, बहुत छोटा सा चैप्टर है. हेलो हिमांशी, हाउ आर यू? कहाँ थे तुम लोग यार? कल एक स्पेशल क्लास पब्लिश कर दूँ? आई थिंक कर देना चाहिए. जी आर यू वेल? मतलब यश, नहीं समझी मैं. ग्रुप लिंक. हिमांशी प्लीज डू मी अ फेवर, तुम हो ना टेलीग्राम वाले ग्रुप में, किसी भी कारण से ना आई एम अनेबल टू सेंड द ग्रुप लिंक इसको चैट बॉक्स पे हमारे यूट्यूब के. कैन यू प्लीज डू मी अ फेवर एंड हमारा जो ग्रुप लिंक है टेलीग्राम वाला वो कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दो सो दैट यश कैन ज्वाइन द सेम. प्लीज प्लीज डू दैट. मैं भी बहुत बढ़िया हिमांशी. आई ट्राइड डूइंग दैट लेकिन वो मेरे से हुआ नहीं फॉर सम रीजन, आई डोंट नो क्या हुआ है. हाँ यश, इट विल बी अ ग्रुप लिंक, रुक जाओ. हिमांशी प्लीज डू मी दिस फेवर ना, मेरे से सच में नहीं हो रहा, नहीं तो आई वुड हैव डन इट. गुड मॉर्निंग. इट इज नॉट मॉर्निंग, इट इज इवनिंग. थैंक यू हिमांशी.
गुड इवनिंग दिव्यांशु। दी इन सब के चैप्टर्स का क्विज रख लो स्पेशल पे। वी कैन डू दैट हिमांशी, दैट्स अ गुड थॉट। चलो ठीक है, क्वेश्चन आंसर और फिर क्विज दोनों मिक्स कर देते हैं, ठीक है? ये सब का अभी तक क्या क्या कवर किया है मैंने, ये कवर किया है, फर्स्ट चैप्टर कवर किया है, और आई थिंक दो ही चैप्टर कवर किया है ना, लास्ट लेसन कवर किया है और सेकंड चैप्टर कवर किया है। ठीक है चलो ठीक है, इसका फिर क्विज रख देते हैं कल। डन। दी नहीं हो रहा कॉपी, अरे यार अब क्या करेंगे। यश एक काम करो, एक ही काम अब और हो ही सकता है। ऑल यू कैन डू इज अन अकेडमी डाउनलोड, अगर किया हुआ है तो उस पर जाके सर्च करो मेरा नाम निशा सिंह। मेरा जो वो खुलेगा ना उस पर देखना कि लास्ट के कुछ भी, हाँ पहले कुछ जो वीडियोस आएंगे जो मैंने रिसेंटली कवर किए हैं वो सब में टेलीग्राम का लिंक डाला हुआ है, तो तुम प्लीज़ वहाँ से ज्वाइन कर लो। मैम आर यू प्रोवाइडिंग नोट्स? नो दिव्यांशु, आई एम नॉट गोइंग टू बी प्रोवाइडिंग नोट्स, मेरे पास खुद नोट्स नहीं है। हाँ ठीक है हिमांशी, आई गेट यू। मैंने समय, आपने बोला ना, आपने लिखा टेलीग्राम पे, मैंने देख लिया था कि लिंक नहीं हो रहा कॉपी पर। चलो ठीक है कोई बात नहीं। आई हैव आस्क्ड यश टू जॉइन इट थ्रू द अन अकेडमी ऐप में, जो मैंने क्लासेस लिए हैं उसमें जो मैंने पिन किया था ना उसके थ्रू ज्वाइन कर ले। चलो ठीक है स्टार्ट करते हैं आप क्लास, वैसे काफ़ी लेट हो गया। चलो काफी बार बोला है, फिर से बोल रही हूँ कि इफ यू डू नॉट हैव द बुक आई हैव द कंटेंट ऑफ द बुक हियर। ओके दीदी प्रीवियस वीडियोस की डिस्क्रिप्शन में है। ठीक है यश प्लीज चेक कर लो। ओके मैम आई विल ट्राई। ओके यश वहाँ से कर लेगा ज्वाइन। ठीक है हिमांशी आई हैव इन्फॉर्म्ड हिम। अब मतलब जैसा उसको सूट करे उस हिसाब से वो ज्वाइन कर लेगा, नहीं तो यश अगर कल आप स्पेशल सेशन ज्वाइन करोगे ना तो फिर कल वाली क्लास में आई पुट आई पिन द लिंक एक बारी और, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना अगर आप ज्वाइन करोगे मेरा सेशन तो। ठीक है तो लेट्स स्टार्ट। इट हैपेंड व्हेन आई वाज 10 और 11 ईयर्स ओल्ड। ठीक है सो दिस इज बेसिकली अ स्टोरी जिसमें जो कैरेक्टर है ही इज टॉकिंग अबाउट हिमसेल्फ, नरेटर जो है वो अपने बारे में बता रहा है कि इसके साथ क्या इंसिडेंट हुआ था डीप डीप वाटर के बारे में बोलते बोलते। ठीक है मैम हाउ मेनी चैप्टर यू टीच? दिव्यांशु आई डोंट नो मैंने कितना कवर कर लिया है, पर मैंने मजॉरिटी ऑफ, नॉट मजॉरिटी, कुछ तो बचे हैं पर मैंने कवर किया है काफ़ी, यहाँ भी किया है और काफ़ी सारा मैंने अन अकेडमी ऐप पे भी किया है, तो आप प्लीज़ चेक कर लेना दोनों। ओके चलो ठीक है तो इट हैड हैपेंड व्हेन आई वाज 10 और 11 ईयर्स ओल्ड। आई हैड डिसाइडेड टू लर्न टू स्विम। सो दिस इज बेसिकली द नरेटर सेइंग दैट ही हैड वेंट थ्रू, ही हैड मेट एन इंसिडेंट या कुछ ऐसा कुछ हुआ था उसके साथ व्हेन ही वाज 10 और 11 ईयर्स ओल्ड एंड ही हैड डिसाइडेड टू स्विम। ठीक है दैट इज हाउ इट स्टार्ट्स की देयर वाज समथिंग दैट हैड हैपेंड टू हिम व्हेन ही वाज 10 और 11 ईयर्स ओल्ड एंड ही हैड डिसाइडेड टू स्विम। देर वॉज अ पूल एट द YMCA। YMCA का फुल फॉर्म है यंग मेन्स क्रिश्चियन एसोसिएशन। ठीक है सो देर वॉज अ पूल एट द YMCA इन याकिमा दैट ऑफर्ड एग्जैक्टली द अपॉर्चुनिटी। द याकिमा रिवर वॉज ट्रेचरस, मदर कंटिन्यूली वॉर्न्ड अगेंस्ट इट एंड केप्ट फ्रेश इन माई माइंड द डिटेल्स ऑफ ईच ड्राउनिंग इन द रिवर बट द YMCA पूल वॉज सेफ। ओके बेसिकली यहाँ पे जो नरेटर है उनको स्विम करना सीखना था। ठीक है ही वॉन्टेड टू लर्न हाउ टू स्विम। सो फर्स्टली ही वेंट टू द YMCA एट द इन याकिमा, याकिमा नाम की किसी जगह पे वो YMCA के पूल में गया था। YMCA इज यंग मैंस क्रिश्चियन क्रिश्चियन एसोसिएशन। ठीक है तो वहाँ पे वो गया था टू लर्न स्विमिंग बिकॉज द पूल ऑफर्ड एग्जैक्टली दैट अपॉर्चुनिटी और द याकिमा रिवर। ठीक है याकिमा के पास जो एक रिवर हुआ करती थी वो स्ट्रेचरस, स्ट्रेचरस एज इन डेंजरस। ठीक है रुक जाना लिखने दो, हाँ इट वॉज डेंजरस। ठीक है वो काफी डेंजरस हुआ करता था और नरेटर की जो माँ है वो कंटिन्यूसली उसको वार्न किया करती थी ये सब के बारे में। ठीक है और काफी हमेशा याद दिलाया करती थी कि
ड्राउनिंग इन द रिवर कैसा होता है, ठीक है, बिकॉज शी वॉज जस्ट टू स्केर्ड ऑफ लेटिंग हिम लर्न हाउ टू स्विम, ठीक है, सो ही सो शी यूज टू कंटिन्यूसली वॉर्न हिम एंड रिमाइंड हिम अगेंस्ट इट, बट या सो मदर जो है वो कंटिन्यूसली याकिमा रिवर के ड्राउनिंग इंसिडेंट्स के बारे में सुनाया करती थी नरेटर को, टू यू नो सो दैट ही डजेंट गो देयर, बट द वाईएमसीए पूल वॉज सेफ, लेकिन वाईएमसीए पूल जहाँ वो जाने का सोच रहा था दैट वॉज अ सेफ प्लेस, इट वॉज ओनली 2 or 3 feet डिप डीप एट द शैलो एंड, इट वॉज ओनली 2 या 3 feet डीप था एट द शैलो एंड, ठीक है, एंड वाइल इट वॉज 9 feet डीप एट द अदर द ड्रॉप वॉज ग्रेजुअल, ठीक है, और ऑल दो आगे जाते जाते वो जो है वो बाकी में वो ऑल दो 9 feet डीप था वो टोटल में, बट द ड्रॉप वॉज ग्रेजुअल, मतलब धीरे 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 जो है वो उसका ड्रॉप उसका फीट डीपन हो रहा था, ठीक है, कि वो धीरे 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 बढ़ रहा था उसका इंटेंसिटी, इंटेंसिटी यू गेट इट, एनी वे एंड वाइल इट वॉज 9 feet, ओके ओके, I got a pair of water wings. Water wings is basically a pair of inflatable waterproof bags. Waterproof bags जिसको फुलाया जा सकता है, ठीक है, Designed so that कोई one can be attached to it, to each arm, especially of a child learning to swim. ये basically एक inflatable waterproof bag होता है जिसको बच्चे के दोनों arm पे लगाया जाता है, especially for the ones जो कि नया नया swim करना सीख रहे हैं, ठीक है. I hated to walk naked into it and show my skinny legs, ठीक है, so this is basically the narrator saying कि he did not like walking into the pool naked, क्योंकि obviously आप swim wear पहन के जाते हो तो mostly आपका upper body तो covered नहीं होता ना, तो he was just saying कि he just hated to walk into the pool naked and showing my skinny legs, which means कि जो narrator था वो काफ़ी पतला था. याकिमा में दिव्यांशु, याकिमा रिवर इज लोकेटेड इन याकिमा, ओके, सो या सो ही डिड नॉट लाइक दैट हिज स्किनी लेग्स, इसके जो पतले पतले पैर थे दैट वाज ऑलवेज यू नो क्योंकि वो दिखते थे इसलिए उसे ये नेकेड वॉकिंग इनटू द पूल पसंद नहीं था, ठीक है, बट आई सबड्यूड माई प्राइड एंड डिड इट, लेकिन ये ओवरकम किया अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को एंड ही वेंट इन टू इट एनी वे, ठीक है. फ्रॉम द बिगिनिंग हाउ एवर आई हर्ड एंड आई हैड एन अवर्जन, अवर्जन का मतलब होता है डिसलाइक, ठीक है, देखो नहीं लिखाया ठीक से, रुक जाओ. ओके तो बोला जा रहा है कि जो नरेटर है उसको पहले से ही पानी जो है वो बहुत ज्यादा पसंद नहीं है. व्हेन आई वाज इन इट, जब मैं पानी में चला जाता हूं तो उसको पानी बहुत ज्यादा पसंद नहीं आता है, ठीक है. This started when I was 3 or 4 years old and father took me to the beach in California. He and I stood together in the surf. I hung on to him, yet the waves knocked me down and swept over me. ठीक है, तो ये बेसिकली बोल रहा था कि इसको पानी पसंद नहीं है when he is in it, और अब he is saying कि क्यों नहीं पसंद है, क्योंकि जब ये 3-4 साल का था ये narrator, his father and himself, they went to the beach in California. ठीक है, कैलिफोर्निया के किसी एक बीच पे गए थे ये लोग. सबड्यूड का मतलब हो गया ओवरकम, दिव्यांशु कि यहाँ पे वो ओवरकम किया अपने इस फियर और अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को, और एनी विच वे ही डिसाइडेड टू गो इनटू द वॉटर, ठीक है. फ्रॉम द बिगिनिंग ऑब्वियसली अब इसको पसंद नहीं था पानी, जब भी वो ही वॉज इन इट, तो ये बताया कि क्यों नहीं पसंद था, बिकॉज वेन ही वॉज 3 or 4 years old इसके फादर जो है इसको बीच पे लेके गए थे कैलिफोर्निया, और ही एंड आई मतलब द नरेटर एंड हिज फादर वर स्टूड टुगेदर इन द सर्फ, ठीक है. सर्फ का मतलब क्या हुआ, सर्फ का मतलब हुआ वेव ऑफ द सी, ठीक है. आई वॉज आई आई हंग ऑन टू हिम, मतलब मैंने उन्हें पकड़ के रखा था, मैंने उन मतलब
आई वॉज क्लोज टू हिम, आई वॉज होल्डिंग ऑन टू हिम, आई वॉज हंग ऑन टू हिम, लेकिन ये वेव्स जो थे दे नॉक्ड मी डाउन, एज इन दे थ्रू हिम इन द वॉटर, ठीक है, एंड स्वेप्ट ओवर मी, और फिर इसके ऊपर से होके गुजर गए. आई वॉज बरीड इन वॉटर, ठीक है. अब क्योंकि वो गिर चुका था तो ऑब्वियसली ही वॉज बरीड इन वॉटर, एज इन ही वॉज फुल्ली कवर्ड इन वॉटर. माई ब्रेथ वॉज गॉन, और क्योंकि पूरे ऊपर से पानी गया था इसीलिए हिज ब्रेथ वॉज ऑल्सो गॉन. आई वॉज फ्राइटेंड, द नरेटर वॉज स्केर्ड, फादर लाफ्ड, बट द टेरर इन माई हार्ट एट द ओवर पावरिंग फोर्स ऑफ द वेव्स, ठीक है. उसके फादर जो है वो ये देख के काफी हंसने लगे, बट इसके मन में अब कहीं ना कहीं एक टेरर बैठ गया था एट द ओवर पावरिंग फोर्स ऑफ द वेव्स, ठीक है. फोर्स ऑफ द वेव्स के कारण इसके मन में कहीं ना कहीं टेरर बैठ गया था. My introduction to the YMCA pool revived as in brought back into my mind unpleasant memories and stirred childish fears, ठीक है. कि अब मेरा जो introduction हुआ था YMCA pool में, क्योंकि ये गया था swimming सीखने के लिए, तो जब ये गया था वहाँ पे तो अचानक से इसके दिमाग में वापस से वो सारे बुरे ख्याल, वो जो भी सारे बुरे incidents थे वो सारे आने लगे, and he started feeling scared, ठीक है. थोड़ा सा डर लग गया इसको. But in a while I gathered my confidence. I paddled with my new water wings, watching the other boys and trying to learn by aping them. ठीक है. So, लेकिन he somehow managed to overcome his fears. ठीक है. He gathered all the confidence that he could and he paddled with his new water wings. ठीक है. And he was trying to learn how to swim by watching the other guys, right? He was trying to learn by copying the other boys that were there, ठीक है? यहाँ पे जब aping बोला जा रहा है, यहाँ पे aping का basically मतलब हो गया copying, ठीक है? I did this two or three times on different days and was just beginning to feel at ease in the water when the misadventure happened. ठीक है. So he said कि he started going to the pool and he started learning. He started copying them and trying to learn. लेकिन then एक misadventure हुआ इसके साथ उस water में. अब हुआ क्या वो देखो. I went to the pool when no one else was there. ठीक है. The narrator used to go to the pool जब कोई रहता नहीं था वहाँ पे. The place was quiet, the water was still and the tiled bottom was as white and clean as a bathtub. ठीक है. So he used to go there when pool के पास कोई नहीं रहता था, पूरी जगह खाली रहती थी. अब obviously पानी में भी कोई नहीं है तो पानी भी बिल्कुल ही स्थिर रहता था. ठीक है. और जो tiled bottom था, मतलब पानी का जो और नहीं और जो tiled bottom था उस स्विमिंग पूल का, दैट वॉज ऑल्सो एज क्लीन एज बाथटब, मतलब बहुत ही साफ हुआ करता था वो. ठीक है. ओके हो गया, रुक जाओ. आई वॉज टिमिड एज इन स्केर्ड. आई वॉज स्केर्ड, देखो टिमिड यहाँ पे टिमिड का मतलब है स्केर्ड अबाउट गोइंग इन अलोन. सो आई सैट ऑन द साइड ऑफ द पूल टू वेट फॉर अदर्स. ठीक है. तो ही वॉज जस्ट स्केर्ड कि ऑफ गोइंग इन टू द पूल अकेले, एंड सो क्योंकि इसको डर लगा हुआ था, दस ही सैट ऑन द साइड ऑफ द पूल वेटिंग फॉर अदर्स. आई हैड नॉट बीन देयर लॉन्ग वेन Okay, I had not been there long when in came a big bruiser of a boy, probably 18 years old. ठीक है. अब वो जब पहुंचा वहां पे, he had not been there for a very long time, और उसी समय एक big bruiser. Bruiser क्या हुआ? Bruiser जो है is basically एक tough person जो बहुत enjoy करता है लड़ना या fight करना. ठीक है. तो He was there, he was sitting beside the pool, on the side of the pool, and he was there, he wasn't there for too long though, and us samay ek big bruiser, ek bahut hi bada ladka aaya, who was probably 18 years old. He had thick hair on his chest. He was a beautiful physical specimen with legs and arms that showed ribbed muscles. Theek hai, to yahan pe wo bola, यहाँ पे बताया जा रहा है कि ही वॉज 18 ईयर्स ओल्ड, एंड क्योंकि प्यूबर्टी हिट कर गई थी इसलिए उसके चेस्ट पे काफी बाल था. ठीक है. एंड येट ही हैड अ ब्यूटिफुल फिजिक, मतलब एज इन उसका बॉडी जो है, वो काफी अच्छा था इन टर्म्स की उसके हाथ पैर पे काफी मसल्स थे. ही वॉज प्रिटी हेल्दी. ठीक है. एंड ही हैड अ ब्यूटिफुल फिजिकल अपियरेंस. ठीक है. मतलब बाहर से देखने में वो काफी अच्छा था, उसका फिजिकल अपीयरेंस अच्छा था.
He yelled, "Hi, skinny. How do you like to be ducked?" ठीक है, तो दिस मैन, द 18-year-old मैन बॉय, ही केम एंड ही येल्ड टॉकिंग टू द नरेटर, हाई स्किनी. स्किनी मतलब जो बहुत पतला होता है. ठीक है, हाउ डू यू लाइक टू बी डग्ड, डग्ड एज इन पुश्ड इन टू द वॉटर. ठीक है, मस्क्यूलर बॉडी. हाँ हिमांशी, उसकी बॉडी काफी मस्क्यूलर थी, मतलब वेरी वेल फिजीक, फिजीक भाई, फिजिक नहीं, फिजीक, उसका फिजीक काफी अच्छा था. एनी वे, With that, he picked me up and tossed me into the water, into the deep end. ठीक है, तो ये बोलते बोलते this guy, the 18-year-old guy, he picked up the narrator और फिर उसको वो पानी में फेंक दिया, into the deep end, जिस साइड पानी ज्यादा गहरा था. ठीक है, I landed in a sitting position, swallowed water and went at once to the bottom. ठीक है, अब ये जो narrator जिसको फेंका गया, he landed, मतलब वो पानी के अंदर गया कैसे, while being in a sitting position. सिटिंग पोजिशन में होके वो नीचे गया. ही स्वॉलोड अ लॉट ऑफ वॉटर, क्योंकि अचानक से उसे नीचे फेंका गया था एंड ही डिड नॉट नो हाउ टू हैंडल एंड ही वेंट टू द बॉटम. ठीक है, सीधे नीचे गया और ऊपर वापस तैर के नहीं आया, ही जस्ट वेंट टू द बॉटम ऑफ द पूल. ठीक है, आई वॉज फ्राइटेंड बट नॉट येट फ्राइटेंड आउट ऑफ माई विट्स. ठीक है, तो बेसिकली वो डर गया था लेकिन बहुत ज्यादा भी नहीं डरा था अभी तक. ऑन द वे डाउन आई प्लांट, वेन माई फीट हिट द बॉटम आई वुड मेक अ बिग जम्प, कम टू द सर्फेस, लाई फ्लैट ऑन इट एंड पैडल टू द एज ऑफ द पूल. ठीक है, तो वो क्या डिसाइड किया था, वो डिसाइड किया कि वंस ही रीचेस द ग्राउंड, मतलब जैसे ही उसका पैर जो है वो सरफेस पे, जो जब उसका पैर जो है वो नीचे टाइल्स पे टच करेगा, एट द सेम टाइम वो क्या करेगा, वो बहुत ही बड़ा जंप लेगा, एज इन ही विल ट्राई गोइंग अप एंड वंस ही रीचेस अप वो लाई करेगा फ्लैट ऑन इट और फिर अपने पैडल कर करके ही विल रीच टू द एज ऑफ द पूल. ठीक है, पूल के कॉर्नर में चला जाएगा. ठीक है, बेसिकली इट वॉज अ वे ऑफ इन विच ही वॉज ट्राइंग कि बेसिकली इस पूल से निकलना कैसे. ठीक है, एक सेकेंड. ओके, अब इट सीम्ड अ लॉन्ग वे डाउन, दोज 9 feet वर मोर देन 90 एंड बिफोर आई टच्ड बॉटम माई लंग्स वर रेडी टू बर्स्ट. ठीक है, तो अब क्या बोला जा रहा है कि अब ऑलरेडी इसके दिमाग में ये सब प्लान हो चुका था, लेकिन ये जो 9 feet की गहराई थी ये एक्चुअली बहुत ज्यादा थी एंड फॉर द नरेटर वो 9 feet जो थी वो उसको 90 feet के बराबर लग रही थी. ठीक है, एंड फाइनली व्हेन हिज फीट टच्ड द बॉटम, मतलब जब फाइनली उसका पैर जो है वो नीचे के टाइल्स पे लगा, उस समय तक उसके लंग्स जो थे वर रेडी टू बर्स्ट, क्योंकि उसने बहुत देर से अपना सांस रोक के रखा था. राइट, ओके, बट व्हेन माय फीट hit bottom, I summoned all my strength and made what I thought was a great spring upwards. ठीक है, लेकिन any which way when he reached the bottom, ठीक है, जब उस पूल के सबसे नीचे निचले हिस्से पे पहुंचा, तो he gathered. Summoned का मतलब होता है gathered. ठीक है, summoned मतलब gathered. He gathered all his strength. वो सारा जान प्राण लगा के what he did was he pushed himself upwards, ठीक है, and he thought that it was a great push. Spring मतलब push, ठीक है, so he just pushed himself upwards thinking that it was a great push. ठीक है, I imagined I would bob to the surface like a cork. ठीक है, I would bob. Bob मतलब jump. तो बेसिकली वो क्या सोचा था कि नीचे से जब he'll jump, when he'll try to go upwards, वो इतना ज्यादा प्रेशर लगा के जंप करेगा कि सीधे सीधे ही रीचेस द सर्फेस ऑफ द पूल. ठीक है, जहां पे मतलब बाहर निकल जाएगा एज इफ. ठीक है, इंस्टेड आई केम अप स्लोली, आई ओपन माई आईज एंड सॉ नथिंग बट वॉटर. ठीक है, लेकिन जैसा भी उसके दिमाग में जैसा भी वो प्लान करके चला था वैसा कुछ हुआ नहीं. ही रीच द सर्फेस रियली स्लोली, बहुत धीरे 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 करके वो ऊपर तक पहुंचा एंड व्हेन ही ओपन्ड द आईज ही सॉ, ओके, ही डिड नॉट इवन रीच द सर्फेस, ही वाज जस्ट कमिंग अप स्लोली एंड व्हेन ही ओपन्ड द आईज ही सॉ नथिंग बट वाटर. ठीक है, उसको कुछ नहीं दिखा वाटर के अलावा. वाटर दैट हैड अ येलो, डर्टी येलो टिंच टू इट, मतलब पानी जो था वो ऑलरेडी गंदा था, इसीलिए यहाँ पे बोला जा रहा है डर्टी येलो टिंच, क्योंकि वो थोड़ा थोड़ा पीला रंग का था. ठीक है, आई ग्रू पैनिकी, अब ऑब्वियसली
इतना सब कुछ करने के बाद भी जब तुम आंख खोलो और तुम्हारे आसपास फिर भी पानी ही रहे, तो द नरेटर जो था वो ऑलरेडी डरा हुआ था और अब वो काफी पैनिक भी करने लगा. आई रीच्ड अप एज इफ टू ग्रैब अ रोप एंड माय हैंड्स क्लच्ड ओनली एट वाटर. ठीक है, तो अब क्या हुआ कि अपना हाथ बढ़ाकर कुछ रोप जैसी चीज पकड़ने की कोशिश किया, लेकिन उसके हाथ में सिर्फ पानी आया. ठीक है, ही कुड नॉट ग्रैब एनी ऑफ द रोप थिंग्स दैट ही वॉज एक्सपेक्टिंग कि वहां पे हो एंड ही वुड हैव ग्रैब्ड. ठीक है, आई वॉज सफोकेटिंग एज इन ही वॉज अनएबल टू ब्रीद बिकॉज ऑफ द लैक ऑफ एयर. ठीक है, आई ट्राइड टू येल बट नो साउंड केम आउट. ठीक है, ही ट्राइड टू स्क्रीम लेकिन कोई भी आवाज नहीं निकली उसके गले से. देन माई आईज एंड नोज केम आउट ऑफ द वॉटर बट नॉट माई माउथ. ठीक है, फिर क्या हुआ, फिर उसकी आंखें और उसकी उसका नाक जो है दैट केम आउट ऑफ द वॉटर, लेकिन उसका पूरा उसका मुंह बाहर नहीं निकला था. आई फेल्ड आई फ्लेल्ड फ्लेल्ड एज इन वेव्ड हिज हैंड्स. ठीक है, जब तुम डूब रहे होते हो तो लोग दिखाते नहीं है ऐसे से हाथ हिला के बोलते हैं हेल्प हेल्प, तो उसी तरह से ही जस्ट वेव्ड हिज हैंड्स एट द सर्फेस ऑफ द वॉटर. स्वॉलोड एंड चोक्ड चोक्ड एज इन फिर अनएबल टू ब्रीथ. ठीक है, तो वो ऊपर गया अपना हाथ हिलाया बट तुरंत में फिर उसने पानी थोड़ा और गल्प कर लिया एंड ही चोक्ड अगेन अनएबल टू ब्रीथ. आई ट्राइड टू ब्रिंग माई लेग्स अप बट दे हंग एज डेड एज वेट्स पैरालाइज एंड रिजिड. ठीक है, देन ही ट्राइड कि मेरे हम टू ही जस्ट ट्राइड कि किसी तरह से पैर ऊपर ले आऊं. ठीक है, ही ट्राइड कि किसी तरह से पैर ऊपर ले आऊं. ओके, आई हैव टू चेंज द स्लाइड. ओके, हाँ, तो ही ट्राइड कि किसी तरह से पैर ऊपर ले आऊं लेकिन हिज लेग्स हंग एज डेड वेट्स. ठीक है, मतलब उसके उसका जो पैर था वो बिल्कुल ही पैरालाइज हो गया था. इट वॉजेंट मूविंग, मतलब बिल्कुल ही उसके कंट्रोल में नहीं था. ठीक है, सो इट वॉज पैरालाइज्ड एंड रिजिड, मतलब उसका ये प्लान भी फेल. ठीक है, अ ग्रेट फोर्स वॉज पुलिंग मी अंडर. ठीक है, इट वॉज एज इफ कि बहुत कोई बहुत यू नो बहुत फोर्स लगा के समथिंग वॉज पुलिंग हिम अंडर, मतलब वापस से पानी के अंदर खींच रहा था. आई स्क्रीम्ड बट ओनली द वॉटर हर्ड मी. आई हैड स्टार्टेड ऑन द लॉन्ग जर्नी बैक टू द बॉटम ऑफ द पूल. ठीक है, अब जो नरेटर है वो फिर से चिल्लाने की कोशिश किया बट नोबडी कुड हियर हिम अपार्ट फ्रॉम द वॉटर. एंड देन क्योंकि वो डूबने लगा था तो अगेन ही स्टार्टेड हिज जर्नी बैक टू द बॉटम, मतलब वो वापस डूब डूब के नीचे पूल पे पहुंचने वाला था. ठीक है, बॉटम ऑफ द पूल पे. यस हिमांशी, ही हैड अ मिक्स फीलिंग ऑफ कॉन्फिडेंस एंड फियर. स्टोरी इज नाइस. ओके यश, चलो ठीक है. आई स्ट्रक एट द वॉटर एज आई वेंट डाउन एक्सपेंडिंग माई स्ट्रेंथ एज नाइटमेयर फाइट्स एंड इररेसिस्टिबल फोर्स. ठीक है, तो फिर ये धीरे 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 करके वापस नीचे जाने लगा एंड ही वॉज लूजिंग हिज स्ट्रेंथ. ठीक है, ही वॉज लूजिंग हिज स्ट्रेंथ एज वन इन अ नाइटमेयर फाइट्स एंड इररेसिस्टिबल फोर्स. जैसे कि ऐसे अपने आप को ऐसा होने लगा, ऐसे वो अपना स्ट्रेंथ लूज करने लगा जैसे कि किसी नाइटमेयर में वो किसी के अगेंस्ट जब फाइट करने की कोशिश कर रहा हो तो. ठीक है, आई हैड लॉस्ट ऑल माई ब्रेथ, माई लंग्स एक्ड, माई हार्ट हेड थ्रॉब्ड, आई वॉज फीलिंग डिजी. ठीक है, अब क्या हुआ कि ही हैड लॉस्ट ऑल हिज स्ट्रेंथ. ठीक है, ही हैज लॉस्ट ऑल हिज स्ट्रेंथ, ही हैज लॉस्ट ऑल हिज ब्रेथ. ठीक है, सांस भी नहीं आ रही थी अब उसको, उसके लंग्स में दर्द होने लगा था और उसका हेड जो है वो थ्रॉब करने लगा था. ठीक है, एंड ही वॉज स्टार्टिंग टू फील डिजी, डिजी एज इन अनस्टेडी. बट आई रिमेंबर्ड द स्ट्रैटेजी. स्ट्रैटेजी का मतलब प्लान ऑफ एक्शन. ठीक है, कि अब उसके दिमाग में आया कि अब देखते हैं अब क्या करना है, तो उसको याद आया कि ठीक है ऐसे ऐसे करके शायद बच सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे स्ट्रैटेजी बोला गया है. I would spring from the bottom of the pool and come like a cork to the surface. Again, same चीज वो सोचा. Okay, I would lie flat on the water, strike out with my arms and thrash with my legs. Then I would get at the edge of the pool and be safe. ठीक है, अब इसके दिमाग में क्या आया, अब इसके दिमाग में एक दूसरा आइडिया आया, वही कि he would spring, मतलब वापस से वो ऊपर नीचे से ऊपर छलांग मारेगा. ठीक है, then he'll lie flat on the surface, फिर वो पानी से
स्ट्राइक करेगा एक्सटेंड, अपना हाथ एक्सटेंड करके पानी को, जैसे नॉर्मली स्विमिंग करते हैं ना, तो आर्म्स और लेग्स दोनों को यूज करेगा, ठीक है. एंड देन वैसे करते करते ही वुड गेट टू द एज, एज इन ही वुड गेट टू द बॉर्डर ऑफ द पूल एंड बी सेफ, ठीक है. अब ये उसका सेकेंड चीज दिमाग में आया. I went down, down endlessly. I opened my eyes, nothing but water with a yellow glow, dark water that one could not see through. ठीक है, अब वो नीचे गया endlessly, मतलब नीचे जा रहा था, जा रहा था, जा रहा था, and suddenly he opened his eyes, जहाँ पे उसको पानी दिखा with a yellow glow, क्योंकि पानी गंदा था तो with a yellow glow, ठीक है, but water जो था वो इतना ज़्यादा dark था कि कोई कुछ दिख नहीं रहा था, दैट नो वन कुड सी थ्रू इट, ठीक है, कि कुछ भी दिख नहीं रहा था क्लियरली. एंड देन शियर स्टार्क टेरर सीज्ड मी, टेरर दैट नोज नो अंडरस्टैंडिंग, टेरर दैट नोज नो कंट्रोल, टेरर दैट नो वन कैन अंडरस्टैंड हु हैज नॉट एक्सपीरियंस्ड इट, ठीक है. अब क्या हुआ कि अब एक बहुत, अब इसको अचानक से बहुत ही ज्यादा डर लगना शुरू हुआ, ठीक है. स्टार्क मतलब सीवियर, ठीक है, स्टार्क मतलब सीवियर. सो अब जो है, अब इसको बहुत ही ज़्यादा डर लगना शुरू हुआ, ऐसा डर लगना शुरू हुआ जो शायद कोई ना समझ पाता, जो ना कोई कंट्रोल कर पाता, और यू नो ऐसा कि आप कभी ऐसा महसूस नहीं करोगे जब तक आपको ऐसा फील ना हुआ हो तो, ठीक है. तो ही वॉज वेरी टेरिफाइड, ठीक है. आई वॉज श्रीकिंग अंडर वॉटर, श्रीकिंग एज इन स्क्रीमिंग अंडर द वॉटर. इवन द स्क्रीम्स in my throat were frozen, only my heart and the pounding in my head had said that I was alive, theek hai. Ab I was paralyzed under the water, stiff rigid with fear, theek hai. Paralyzed matlab ho gaya incapable to move, theek hai, incapable of movement. So basically he was paralyzed under the water, he was completely stiff rigid with fear, and iske screams jo nikal rahe the wo bhi freeze ho chuke the, theek hai, matlab ye theek se chilla bhi nahi pa raha tha. And the only way jisse isko pata chala tha that he is still alive is uska heartbeat aur uska pounding in the head, theek hai. And then in the midst of the terror came a touch of reason. I must remember to jump when I hit the bottom. At last I felt the tiles under me. My toes reached out as if to grab them. I jumped with everything I had. ठीक है, अब क्या हुआ, and then in the middle of the terror उसको वो realize किया कि मतलब बहुत जरूरी है that once he reaches the bottom he jumps up, ठीक है, कि मतलब बॉटम तो पहुंच गए लेकिन जंप करना बहुत जरूरी है. तो जैसे ही उसका पैर जो है वो नीचे के टाइल्स को फील किया, ही ग्रैब्ड वट एवर स्ट्रेंथ ही हैड, ठीक है, ही डिसाइडेड कि जितना भी स्ट्रेंथ होगा आई हैव टू ग्रैब इट एंड आई हैव टू जंप विथ एवरीथिंग आई हैड, मतलब जितना भी जान है सब जान प्राण लगा के बस ऊपर जंप करना है. But the jump made no difference. The water was still around me. I looked for ropes, ladders, water wings. ठीक है, लेकिन even if he jumped, तब भी कुछ हुआ नहीं, ठीक है, कुछ भी नहीं हुआ. वो जो water था, it was still around him. तो he started looking for ropes, ladders या water wings, जिसके through उसको थोड़ा help मिल जाता. But there was absolutely nothing but water. ठीक है, मतलब इसको ropes, ladders वगैरह भी नहीं मिला. Okay. Okay. A mass of yellow water held me. Stark terror took an even deeper hold on me. Like a great charge of electricity. ठीक है, अब क्या हुआ कि अब एक mass of yellow water, अब इसको ऐसा feel होने लगा था जैसे एक mass of yellow water, मतलब पानी ही पकड़ के रखा है इसको, और इसका डर जो है वो और ज्यादा बढ़ गया. ठीक है, बहुत ज्यादा deep हो गया था इसका डर, as if एक electric, as if a great charge of electricity. I shook and trembled with fright. ठीक है, तो फिर अब ये बहुत डर गया, and he was starting to tremble, as in वो शिवर करने लगा था डर से. ठीक है, my arms wouldn't move, my legs wouldn't move. अब ना इसका हाथ काम कर रहा था, ना पैर काम कर रहा था. it was totally numb. ठीक है, इसको फील ही नहीं हो रहा था, बिल्कुल मूव ही नहीं कर रहा था इसका हाथ पैर. I tried to call for help, to call for mother, nothing happened. तो he tried to call for help, मतलब कोई आके अगर इसका कोई help कर दे, या फिर he tried calling out for his mother, लेकिन कुछ नहीं हुआ. ठीक है,
And then strangely, there was a light. I was coming out of the awful yellow water. At least my eyes were. My nose was almost out too. ठीक है एंड देन स्ट्रेंजली क्या हुआ कि उसको लाइट दिखा ठीक है ही सॉ अ लाइट एंड देन ही रियलाइज कि ही वॉज कमिंग आउट ऑफ द ऑफुल येलो वाटर मतलब वो अब पानी से धीरे धीरे ऊपर आने लगा था एंड इफ नॉट हिमसेल्फ कम से कम उसकी आंखें और उसका नोज तो बाहर आने ही लगा था ठीक है Then I started down at a third time. I sucked for air and got water. The yellowish light was going out. ठीक है अब क्या हुआ कि अब ये दोबारा नीचे जाना शुरू किया फॉर द थर्ड टाइम एक्चुअली ही वॉज ट्राइंग टू गेट सम एयर ठीक है ही वॉज ट्राइंग टू सक सम एयर लेकिन इंस्टेड ही गॉट वाटर एंड दस ये वापस ड्राउन करना शुरू हुआ एंड द येलोइश लाइट जिसको लाइट दिखनी शुरू हुई थी दैट ऑल्सो स्टार्टेड गोइंग आउट एज इन वो भी दिखनी अब धीरे धीरे बंद हो रही थी देन ऑल एफर्ट सीज्ड Seized as in ended. मतलब अब इसका सारा effort जो है वो बिल्कुल ही खत्म हो गया. I relaxed. Even my legs felt limps. Limps limp मतलब lifeless. ठीक है. तो अब इसका सारा effort जो है वो खत्म हो गया. So he simply relaxed. इसका पैर जो है वो भी अब एकदम lifeless feel करने लगा था. And a blackness swept over my brain. ठीक है. और एक blackness जैसा हो गया over his brain. It wiped out fear. It wiped out terror. There was no more panic. It was quiet and peaceful. Nothing to be afraid of. This is nice to be drowsy, to go to sleep. No need to jump, too tired to jump. It's nice to be carried gently, to float in space. Tender arms around me. Tender arms like mothers. Now I must go to sleep. ठीक है मतलब अब ऐसा हो गया था कि इसकी जान निकलने लगी थी धीरे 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 ठीक है इसीलिए पूरी तरह से ये लाइफलेस हो गया था ब्रेन भी इसका बिल्कुल काम करना बंद कर दिया था इसलिए बोला जा रहा है कि ब्लैकनेस स्वेप्ट अराउंड माय ब्रेन ठीक है अब इसको डर लगना बंद हो गया था इसका टेरर खत्म हो गया था इसको पैनिक भी नहीं कर रहा था ठीक है इनफैक्ट ही फाउंड इट मोर क्वाइट एंड पीसफुल ठीक है ही फाउंड इट नथिंग टू बी अफ्रेड ऑफ एंड देन ही वॉज जस्ट थिंकिंग टू हिमसेल्फ ही शायद यही अच्छा है टू बी ड्राउजी एंड देन गो टू स्लीप एंड मतलब कोई जरूरत नहीं है वापस जंप करने की बिकॉज ही वॉज एनी विच वे टू टायर्ड टू जंप क्योंकि तीन दो अटेम्प्ट वो ऑलरेडी कर चुका था एंड देन ही वॉज जस्ट थिंकिंग टू हिमसेल्फ कि इट्स नाइस टू बी कैरीड जेंटली टू फ्लोट अलॉन्ग इन स्पेस टेंडर आर्म्स अराउंड मी टेंडर आर्म्स लाइक मदर्स एंड नाउ आई मस्ट गो टू स्लीप मतलब वही कि अब इसकी धीरे धीरे जान निकलने लगी थी एंड आई नीड वॉटर Okay, I crossed to oblivion. Oblivion is basically a state of being unaware कि आसपास में क्या चल रहा है, ठीक है? And the curtain of life fell and the life came to an end. ये अभी भी बाप रे ये अभी भी narrator ही बोल रहा है कि it seemed like his life had come to an end. And the next thing I remember. I was lying on the stomach beside the pool, vomiting. The chap that threw me in was saying, but I was only fooling. Someone said the kid nearly died. The kid nearly died. Be all right now. Let's carry him to the locker room. ठीक है? तो अब इसे जब होश आया, जब finally वापस से इसका दिमाग try करना. I lost the count, Himanshi, but रुक जाओ I think दो बार किया तीसरी बार में तो ये हो ही गया रुक जाओ देखने दो No, it said then I started drown a third time, मतलब तीसरी बार था ये ठीक है तो दो बार try किया था और तीसरी बार में वापस एकदम lifeless हो गया था ये ठीक है सो जब इसको वापस होश आया तो ही रियलाइज दैट ही वॉज
lying on his stomach, मतलब अपने पेट के बल लेटा हुआ था, and he was vomiting. He was lying on his stomach beside the pool and he was vomiting. And the chap, जो लड़का इसको उठा के फेंका था, that 18-year-old guy, he was just justifying himself by saying कि I was just fooling. And then he heard someone saying कि this kid had almost died, but it's okay. Let's just carry him to the locker room now. ठीक है, सेवरल आवर्स लेटर आई वॉकड होम, आई वॉज वीक एंड ट्रेम्बलिंग. ठीक है, अब ये सब होने के काफ़ी घंटे बाद ही स्टार्टेड वॉकिंग टूवर्ड्स हिज होम एंड ही वॉज फीलिंग वेरी वीक एंड ही वॉज ट्रेम्बलिंग, ही वॉज शिवरिंग. ठीक है, आई शुक एंड क्राइड व्हेन आई ले ऑन माई बेड, आई कुडंट ईट दैट नाइट, फॉर डेज अ हॉन्टिंग फियर वॉज इन माई हार्ट. ठीक है, तो फिर वो घर पहुँच के बहुत रोया एज ही वॉज लाइंग ऑन हिज बेड, ही वॉज क्राइंग अ लॉट एंड ही कुडंट ईट एनीथिंग दैट नाइट. ठीक है, और बहुत दिन तक ऐसा रहा कि ये जो डर था इसके मन में, इट यू नो स्टेड देयर. ठीक है, ओके, द स्लाइटेस्ट एक्सर्शन अपसेट मी, मेकिंग मी वॉबली इन माई नीज एंड सिक टू माई स्टमक. ठीक है, अब ऐसा हो गया था कि अगर ये थोड़ा सा भी किसी चीज़ में एफर्ट लगाता था ना, तो इट यूज़ टू मेक हिम वीक इन हिज नीज एंड वॉबली एंड सिक इन हिज स्टमक. ठीक है, मतलब अब क्योंकि हालत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, इसलिए ऐसा हो रहा था कि वो अगर थोड़ी बहुत भी कोशिश कर रहा था कुछ करने की, कहीं भी थोड़ा बहुत भी एफर्ट लगाने की, तो इसकी तबीयत ख़राब हो जा रही थी. ठीक है, ही स्टार्टेड फीलिंग वीक इन हिज नीज एंड फिर पेट ख़राब हो जाता था. ठीक है, एंड ही यूज़ टू फील सिक to his stomach, या तो पेट दर्द होने लगता था या there was something. ठीक है, I never went back to the pool. I feared water. I avoided it whenever I could. ठीक है, उसके बाद he never went back to the pool क्योंकि already बहुत dreadful incident था ये, और इसको अब पानी से डर लगने लगा था. ठीक है, so he started avoiding water as much as he could. He avoided going to the pool as much as he could actually. Okay. A few years later, when I came to know the water of the Cascades is a waterfall, ठीक है, I wanted to get into them. And whenever I did, whether I was wading the Teton or Bumping River or bathing in warm lake of the Goat Rocks, the terror had seized me in the pool would come back. It would take possession of me completely. ठीक है, अब क्या हुआ कि अब काफ़ी साल बाद he came to know of the waters of the Cascades जो एक waterfall था. ठीक है, and he wanted to get into them. ठीक है, and लेकिन ऐसा भी हुआ था कि जितनी बार ये कोशिश किया था कहीं भी पानी के अंदर जाने का, या even walk through the water. ठीक है, जैसे होता नहीं है अब पानी है तो आप उस पर चल के जाते हो, सो बैडिंग का बेसिकली वो हो गया, और वॉकिंग विथ एफर्ट थ्रू द वॉटर, तो वो सब से भी वो सब करने पे भी इसको बहुत डर लग जाता था. ठीक है, ही यूज टू फील वेरी स्केर्ड एंड उसका जो पूल वाला जो डर था, जो पूल वाले इंसिडेंट के कारण जो डर था, दैट यूज टू कीप कमिंग बैक टू हिम. एंड इट वॉज लाइक कि वो डर जो था वो पूरी तरह से इसको कंट्रोल कर लिया था. ठीक है, यहाँ पे जब पोजेशन बोला जा रहा है, ओके हाँ ठीक है यार, आ गया. ओके, अभी भी नहीं मिल रहा. पोजेशन का यहाँ पे मतलब हो गया कंट्रोल, कि इट वाज एज इफ उसका डर जो है वो कंप्लीटली उसको कंट्रोल कर लिया है. ठीक है, And whenever I did, completed this, my legs would become completely paralyzed. Icy horror would grab my heart. ठीक है, और जैसा ही ऐसे कुछ होता था, his legs would become paralyzed. As in, फिर इसका पैर काम करना बंद कर देता था, और फिर जो डर था, that used to grab his heart. ठीक है, कि बहुत ज़्यादा डर लग जाता था उसको मन में. This handicap is basically a situation जो जिसमें सक्सीड करना मुश्किल हो. ठीक है, सो दिस हैंडीकैप स्टेड विथ मी एज द ईयर्स रोल्ड बाय इन कैनोज इज स्मॉल बोट्स ऑन मेन लेक्स फिशिंग फॉर लैंडलॉक सैल्मन, बास फिशिंग इन न्यू हैम्पशायर, ट्राउट फिशिंग ऑन द एट बम्पिंग लेक्स,
wherever I went, the haunting fear of the water followed me. ठीक है, अब वो बस बोल रहा था कि ये जो डर था ये उसको ओवरकम नहीं कर पा रहा था. ठीक है, एंड वो स्मॉल बोट से जाता था लेक्स पे फिशिंग के लिए फॉर डिफरेंट थिंग्स, एंड येट वो फिशिंग के लिए भी जब भी जाता था तब भी ये डर जो था वो उसके मन से जा नहीं रहा था. ठीक है, इट रूइंड माई फिशिंग ट्रिप्स, इट डिस्ट्रॉयड हिज फिशिंग ट्रिप्स. ठीक है, ये डर जो था इट डिस्ट्रॉयड हिज फिशिंग ट्रिप्स, deprived me of the joy of canoeing, boating and swimming. ठीक है, और इस डर के कारण ये डर जो था वो इसका जो enjoyment था while fishing, while swimming, boating, canoeing, ये सारा चीज उसके मन से उतर गया था because of this fear. ठीक है, I used every way I knew to overcome this fear, but it held me firmly in his grip. Finally, one October, I decided to get an instructor and learn to swim. I went to a pool and practiced 5 days a week, an hour each day. ठीक है, अब क्या हुआ कि he finally decided to overcome his fear. ठीक है, and he decided to hire an instructor in October and learn how to swim. तो ये हफ्ते में 5 दिन जाया करता था पूल में टू प्रैक्टिस, हर दिन एक एक घंटे. ठीक है, I went to a pool and practiced. Okay, the instructor put a belt around me. A rope attached to the belt went through a pulley that ran on overhead cable. He held on to the end of the rope and we went back and forth across the pool, hour after hour, day after day, week after week. ठीक है, अब क्या होता था? They used to attach एक belt. ठीक है. एक रोप अटैच्ड होता था टू द बेल्ट दैट वेंट अराउंड अ पुली दैट रैन ऑन ओवरहेड केबल. केबल इज बेसिकली अ थिक रोप. ठीक है, तो द इंस्ट्रक्टर यूज टू होल्ड ऑन टू द एंड ऑफ द रोप एंड देन दे वेंट बैक एंड फोर्थ हर दिन हर घंटे. दे यूज टू डू द सेम थिंग कि पानी में बस आगे पीछे जाते थे ये लोग. ठीक है, ऑन ईच ट्रिप अक्रॉस द पूल अ बिट ऑफ द पैनिक सीज्ड मी. ठीक है, अब क्या हुआ कि अब जैसे जैसे ये रोज रोज जाने लगा पूल, इसका डर जो है वो धीरे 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 इसका पैनिक जो है वो सडनली होल्ड में ले लेता था इसको. ठीक है, मतलब इसका पैनिक वापस से आ जाता था इसके पास. ईच टाइम द इंस्ट्रक्टर रिलैक्स्ड हिज होल्ड ऑन द रोप एंड आई वेंट अंडर, सम ऑफ द ओल्ड एरर रिटर्न्ड एंड माय लेग्स फ्रोज. ठीक है, और जितनी अब क्योंकि यहाँ पे बोला जा रहा है ना कि एक एंड जो था वो इंस्ट्रक्टर के पास था जो वो पकड़े रहता था, तो वो जैसे ही वो एंड जो वो पकड़े रहता था वो धीरे धीरे लूज करना शुरू करता था. तो जो नरेटर है ही यूज टू गो अ लिटिल इनसाइड द वॉटर एंड देन उसका सारा डर वापस आ जाता था एंड हिज लेग्स यूज टू फ्रीज. ठीक है, इट वॉज 3 months बिफोर द टेंशन बिगान टू स्लैग, और लगभग इसको 3 महीना लगा था टू यू नो रिड्यूस द टेंशन, रिड्यूस द टेंशन ऑफ द टेरर. ठीक है, देन ही टॉट मी टू पुट माई फेस अंडर वॉटर एंड एक्सहेल एंड टू रेज माई नोज एंड इनहेल. ठीक है, उसके बाद इसका जो इंस्ट्रक्टर था वो इसको सिखाया हाउ टू एक्सहेल व्हेन यू आर गोइंग अंडर, हाउ टू एक्सहेल व्हेन यू आर गोइंग अंडर द वॉटर एंड हाउ टू इनहेल व्हेन यू राइज अप. ठीक है, आई रिपीटेड द एक्सरसाइज हंड्रेड्स ऑफ टाइम, बिट बाय बिट आई शेड पार्ट ऑफ द पैनिक एंड दैट सीज्ड मी व्हेन माई हेड वेंट अंडर वॉटर. ठीक है, तो ये जो प्रैक्टिस था इसका ऑफ एक्सहेलिंग अंडर वाटर एंड इनहेलिंग अपवर्ड्स, तो ये जो है ये बहुत बार प्रैक्टिस किया था वो, और धीरे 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 जो है इसका इसका जो पैनिक था जो डर था वो धीरे धीरे कम होने लगा व्हेन हिज हेड वेंट अंडर द वाटर. ठीक है, नेक्स्ट ही हेल्ड मी एट द साइड ऑफ द पूल एंड हैड मी किक विथ माई लेग्स फॉर वीक्स. आई जस्ट डिड दैट. At first, my legs refused to work, but then gradually relaxed, and finally, I could command them. ठीक है, उसके बाद क्या हुआ? ये सिखाने के बाद something is wrong. Okay, उसके बाद क्या हुआ? ये सिखाने के बाद जो
इंस्ट्रक्टर था वो इसको ले गया एट द साइड ऑफ द पूल और वहां पे उसको किक करना सिखाया लेग्स जैसे पानी में करते हैं, ठीक है. सो काफी महीने काफी टाइम तक काफी हफ्ते तक ही डिड दैट एंड फॉर द फर्स्ट फ्यू सेशंस इसका पैर जो है वो काम नहीं कर रहा था, बट देन ग्रेजुअली ही वॉज एबल टू रिलैक्स हिज लेग्स एंड यू नो ऑर्डर देम, मतलब अपने हिसाब से वो चला सकता था. Thus, piece by piece, he built a swimmer, and when he had perfected each piece, he put them together into an integrated whole. In April, he said, "Now you can swim. Dive off and swim the length of the pool. Crawl stroke." ठीक है. अब क्या हुआ? ऐसे ही मतलब छोटा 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 piece by piece करके उसको swimming सिखाई गई, ठीक है. And जब narrator जो है वो सारा piece जो उसको एक-एक करके सिखाया जा रहा था, he had perfected all of them. तो उस सारे पीस को इंटीग्रेट कर दिया गया, मतलब कि अभी तक जो एक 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 करके सिखाया गया है अब वो सब साथ में करो, ठीक है. और अप्रैल में इसका इंस्ट्रक्टर जो है ही सेड टू हिम कि नाउ यू कैन स्विम, ठीक है, कि अब तुम स्विमिंग कर सकते हो, डाइव कर सकते हो, स्विम कर सकते हो टू द लेंथ ऑफ द पूल एंड क्रॉल स्ट्रोक. स्ट्रोक का मतलब क्या हो गया? स्ट्रोक जो है एक पर्टिकुलर स्टाइल है ऑफ मूविंग आर्म्स एंड लेग्स वाइल स्विमिंग, ठीक है. I did. The instructor was finished. ठीक है? But I was not finished. I still wondered if I would be terror-stricken when I was alone in the pool. ठीक है? तो अब वो कर सकता था swimming और यहाँ पे इसके instruction वाला अब इसके instructor का काम खत्म हो गया. लेकिन इसके अंदर का जो डर था वो अभी भी खत्म नहीं हुआ था. He was just wondering कि if he is left alone in the pool, will he be able to you know swim by his own by himself. I tried it. I swam the length up and down. Tiny vestiges of the old terror would return. ठीक है. अब क्या हुआ कि फिर वो कोशिश किया. ये सोचते सोचते he just tried doing. He tried swimming on his own. ठीक है. He swam the length up and down. Tiny vestiges मतलब tiny traces जो था पुराने डर का that would come back. ठीक है. But now I could frown and say to that terror, trying to scare me, eh? Well, here's to you. Look, and off I'd go for another length of the pool. ठीक है. तो इसका डर जब भी आता था वो उसको कैसे ओवरकम करता था, ये बोल के कि what are you doing trying to scare me and here's something for you and then फिर वो फिर से पूरे length of the pool में जाके swim करता था, ठीक है. This went on until July. But I was still not satisfied. I was not sure that all the terror had left. So I went to the lake. Wentworth in New Hampshire, dived off a dock at Triggs Island and swam 2 miles across the lake to Stampact Island. ठीक है. अब क्या हुआ, लेकिन अभी भी ये satisfied नहीं था बहुत ज्यादा कि इसका terror चला गया है, तो ये क्या किया, so he went to Lake Wentworth. ठीक है. New Hampshire में एक lake है जिसका नाम है Wentworth. He dived off a dock at Triggs Island. वहां पे जाके वो डाइव ऑफ किया, ट्रिग्स आइलैंड पे जाके वो डाइव ऑफ किया एंड ही देन स्वाम फॉर 2 miles. ठीक है. 2 mile वो स्विम किया अक्रॉस द लेक ऑफ स्टैम्पैक्ट आइलैंड. आई स्वाम द क्रोल ब्रेस्ट स्ट्रोक साइड स्ट्रोक एंड बैक स्ट्रोक, मतलब उसे जो भी सिखाया गया था वो सब किया. वो क्रॉल ब्रेस्ट स्ट्रोक साइड स्ट्रोक बैक स्ट्रोक वो सब ट्राई किया, ठीक है, जो भी वो सीखा था इतने महीने में. ओनली वंस डिड द टेरर रिटर्न. When I was in the middle of the lake, I put my face under and saw nothing but bottomless water. ठीक है. लेकिन ये try करते समय सिर्फ एक बार ऐसा हुआ that his terror returned. ठीक है. सिर्फ एक बार ऐसा हुआ कि इसका terror return किया and that was when he put his hand under the water. मतलब अपना सर जो है वो पानी के नीचे ले गया and he saw कि इस पानी में कुछ कोई bottom नहीं है. ठीक है. The old sensation returned in miniature. ठीक है. अब इसका जो old sensation था, जो डर वाला sensation था, that returned in miniature, as in बहुत थोड़ा सा. ठीक है. I laughed and said, "Well, Mr. Terror, what do you think you can do to me? It fled and I swam on." ठीक है. तो he just said कि "Well, Mr. Terror, तुमको क्या लगता है, तुम क्या कर सकते हो मेरे साथ?" And then it fled and he swam on. ठीक है. Yet I decided, I had residual doubts. At my first opportunity, I hurried west, went up to the Teton to Conard Meadows, up the Conrad Creek Trail to Mead Glacier, and
camped in the high meadow by the side of warm lake. Okay. तो अब ये बताया कि तभी भी इसके पास कुछ ना सम सॉर्ट ऑफ रेसिडुअल डाउट्स था ही, थोड़ा बहुत मतलब डाउट्स बची गया था. तो अपने फर्स्ट अपॉर्चुनिटी में ये कहाँ कहाँ गया, ही आई हरिड वेस्ट, वेस्ट में गया, वेंट अप टू द टीटॉन टू कॉन्राड मेडोज, अप द मतलब ये डिफरेंट डिफरेंट जगह का नाम है कि ये किस किस थ्रू, किसके किसके थ्रू ही वेंट ऑन स्विमिंग. ठीक है. The next morning, I stripped, dived into the lake and swam across to the shore and back. ठीक है. अब next day क्या हुआ, he opened his clothes, मतलब क्योंकि he had to go in the swimwear ना, so he stripped as he opened his clothes and then he dived into the lake. ठीक है, वो lake में dive किया and swam across to the shore and back. ठीक है, shore पे पहुँच के then he came back. Just as do corporan corporan used to do. I shouted with joy and Gilbert Peak returned the echo. I had conquered my fear of water. ठीक है. So अब ये देख के he was really happy. ठीक है, कि मतलब finally I was able to conquer my fear. ठीक है. And then he shouted with joy. और Gilbert Peak mountain range के कारण बोला जा रहा है कि उस Gilbert Peak जो था वो क्योंकि चिल्लाया अब नरेटर, तो दैट रिटर्न द एको, मतलब पहाड़ से आवाज टकरा कर वापस आई. ठीक है. आई हैड कॉन्कर्ड माई फियर ऑफ वाटर. द एक्सपीरियंस हैड अ डीप मीनिंग फॉर मी एज ओनली दोज हु हैव नोन स्टार्क टेरर एंड कॉन्कर्ड इट कैन अप्रिशिएट. इन डेथ देर इज पीस, देर इज टेरर ओनली इन द फियर ऑफ डेथ. As Roosevelt knew when he said, all we have to fear is fear itself. ठीक है. अब ये बोला जा रहा है कि ये एक्सपीरियंस जो था जहाँ पर ये ओवरकम किया इस पूरे सिचुएशन को, ये बहुत ही ज़्यादा डीप और मीनिंगफुल था इसके लिए. ठीक है, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग जो स्टार्क टेरर फील किया है सिर्फ वही अप्रिशिएट कर पाएगा ये फैक्ट कि कोई इस टेरर को कॉन्क्वर भी कर पाया है, मतलब कोई somebody has been able to surpass it. ठीक है. और then the narrator added by saying कि हाँ मतलब death में बहुत peace है और डर बस इस बात का है, डर बस fear of death से है. ठीक है, कि जो डर है वो सिर्फ death के डर से है कि मर जाएंगे उसका डर है. And as Roosevelt knew when he said कि all we have to fear is fear itself. ठीक है, कि हम लोग को सिर्फ उसी चीज से डर, हम लोग को सिर्फ डर से डरना चाहिए. ओके. बिकॉज आई हैड एक्सपीरियंस बोथ द सेंसेशन ऑफ डाइंग एंड द टेरर ऑफ फियर इट कैन ऑफ इट कैन प्रोड्यूस द विल टू लिव समहाउ ग्रू इन इंटेंसिटी. ठीक है, तो अब बोला जा रहा है कि क्योंकि जो नरेटर था वो दोनों फील कर चुका था, द फियर ऑफ डाइंग एंड द टेरर ऑफ द फियर दैट इट कैन प्रोड्यूस, तो इसके मन में जो था वो जीने का इंटेंसिटी और ज्यादा बढ़ गया था. ठीक है. एट लास्ट आई फेल्ट रिलीज्ड, फ्री टू वॉक द ट्रेल्स एंड क्लाइंब द पीक्स एंड टू ब्रश असाइड फियर. ठीक है, एंड एट लास्ट इसको एकदम रिलीज्ड फील हो रहा था. ही विल नाउ बी एबल टू वॉक ऑन द ट्रेल्स एंड क्लाइंब द पीक्स, एंड मतलब डर को वो दूर रख सकता था. एंड दैट इज हाउ द चैप्टर एंड्स. ओके, अब प्लीज कोई डाउट है तो बता दो. गाइस कोई डाउट है तो बता दो, प्लीज प्लीज बता दो. आई सी टू और थ्री पीपल हियर, प्लीज बता दो कोई डाउट है तो, नहीं तो फिर आज का सेशन फिर खत्म करते हैं हम लोग. दी ग्रामर सेशन भी लोगे आप? नहीं यश, प्लान तो नहीं है अभी तक ग्रामर सेशन लेने का, एंड आई थिंक 12th में ग्रामर पूछता भी नहीं है. हिमांशी, हम लोग ये बात अभी ग्रुप पे डिस्कस कर लेते हैं. ठीक है.
कल किस चीज़ पे क्लास लेंगे, क्योंकि सबके साथ डिस्कस कर लेंगे ना तो वो बेटर होगा. ठीक है, ओके यश, आई एम ग्लैड दैट यू अंडरस्टैंड इट. ओके हिमांशी, चलो ठीक है. थैंक यू गाइस, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब इफ यू लाइक माई कॉन्टेंट. आई विल सी यू टुमारो.